राम राम दोस्तों, आपका स्वागत है अरुण हेल्थ एंड डाइट चैनल में। दोस्तों, जब भी स्टेमिना की बात आती है तो विचार आता है कि हमारे फेफड़े, हमारे लंग्स कितने स्वस्थ हैं। आजकल इतना पॉल्यूशन है हवा में, इतने कीटनाशक, इतने फैक्ट्रियों के धुएं और इतने अलाव जल रहे हैं, इतने जो व्हीकल हैं वो दौड़ रहे हैं, तो पॉल्यूशन की तो दोस्तों कहीं कमी नहीं है। फेफड़ों को स्वस्थ रखना बहुत ही मुश्किल काम है। इसके लिए दोस्तों मैंने पहले भी बताया था कि अपने वर्कआउट के बाद हमेशा प्राणायाम जरूर करें। कपालभाति, अनुलोम विलोम और भ्रामरी प्राणायाम। इससे फेफड़ों में जो डस्ट आती है वर्कआउट के समय, जैसे ग्राउंड पे कर रहे हो, धूल के कण जो जाते हैं वो सारे निकल जाते हैं, फ्रेश हो जाता है। दूसरी बात दोस्तों, अगर किसी को एलर्जी है, किसी की खांसी नहीं जा रही है, उसके लिए आज मैं बता रहा हूँ। देखिए, एक तो जैसे खांसी हो रही है लगातार और डॉक्टर से कंसल्ट कर रहे हैं और डॉक्टर ने जो सिरप वगैरह जो खांसी की दवाई होती है वो दे दी, फिर भी अगर फ़ायदा नहीं मिल रहा है तो टीबी की जांच और लंग्स कैंसर की जांच वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि दोस्तों जो लक्षण टीबी के होते हैं वही लक्षण फेफड़ों में कैंसर के होते हैं। जब तक डॉक्टर टीबी का इलाज कर रहे होते हैं, फेफड़ों में कैंसर पहुंच जाता है तीसरी या चौथी स्टेज में, और उसका इलाज फिर इम्पॉसिबल हो जाता है। अगर आप इस चीज़ को पहले से ही लेके चलोगे, टीबी की जब जांच करवाएं तो इसकी जांच जरूर करवाएं। दूसरी बात दोस्तों, अगर किसी को जैसे खांसी लगातार हो रही है, 15 दिन हो गए, महीना भर हो गया, खांसी नहीं जा रही है, तो जरूरी नहीं है कि टीबी है। ये किसी एलर्जी से भी हो सकती है, तो उसका इलाज मैं बता रहा हूँ। बाजरा सभी जानते हैं, बाजरा, और बाजरे का आटा लो आप 2-3 चम्मच, और उसमें आधा चम्मच हल्दी मिला के तवे पे उसको भून लो। इतना भूनो कि जैसे वो रेड हो जाए, सुनहरा होने तक उसको भून लो आप, ठीक है। और जब वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला लो, थोड़ा सा गुड़ मिलाना, जिससे वो गुड़ के साथ लिपट के और वो खाने में आ जाए। उसके बाद दोस्तों रात में सोने से पहले और इसको थोड़ा सा गुड़ मिला के और एक लड्डू सा बन जाएगा, इसको आप खा लो। ध्यान रखने वाली बात यह है दोस्तों कि इसके बाद आपको पानी नहीं पीना सुबह तक। जितना पानी आपको पीना है पहले पी लो, इससे सुबह तक पानी नहीं पीना है। इसको खा के और आप सो जाओ। इसके 100% रिजल्ट हैं दोस्तों, और सेम डे रिजल्ट हैं। जिस दिन आपने खाया है उसी दिन रिजल्ट हैं। अगर किसी को बाय द वे, किसी को एक दिन में अगर फ़ायदा नहीं मिलता है तो इसको सेकंड डे करके देख ले, 100% फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, आयुर्वेद की तरफ लौटें। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।